ये इसकी मैनुअल बुक है और इसके अंदर कुछ स्क्रू पे रखे हैं इसके इंस्टॉलेशन के लिए। ये हमारे पास हिटाची का रिमोट, बड़ा प्रीमियम रिमोट है और 2022-2025 का मॉडल है ये। तो ये हमारे पास आउटडोर है कुछ इस तरीके का, और इसी में हमारे पास इसकी साथ है और एक पाइप है हमारे पास 10 फुट। तो इस पाइप और